हैप्पी बर्थडे शोमन, तुम्हें जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। थैंक यू सो मच शोमन। आज कुछ दिल से कहना चाहता हूँ। लगभग एक साल हो गया है तुमसे मिले हुए। आज तुम्हारा बर्थडे है शोमन। तुम क्या हो ये शायद डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता। जितना तुम्हें जाना है अपने जिंदगी के अनुभव से, बस यही कह सकता हूँ कि तुम ब्लेस्ड हो, तुम डिवाइन हो, तुम वो मैग्नेटिक पर्सनालिटी हो जो सबको अपनी ओर खींच लेती है। जो भी तुम्हारे संपर्क में आया वो फिर बस दोस्त नहीं रहता, वो तुम्हारा मुरीद बन जाता है। ऐसा कुछ नहीं है, क्षमा बना नहीं जा सकता, क्षमा तो भेजी जाती है। क्षमा भेजी जाती है धरती पे, दिल में पवित्रता और जहान का प्यार लिए। कोई तुम्हें माँ देखता है, कोई बहन, कोई बेटी और कोई सच्चा हमदर्द। इतने रिश्ते बना लेती हो तुम। पिछले एक साल में मैंने देखा है कैसे तुम आई और जो जो तुम्हारे से मिलता गया, तुम्हारे साथ गाता गया, बस वो तुम्हारा ही होके रह गया। पिछले एक साल में मैंने बड़े बड़े अहंकारी लोगों को तुम्हारे आगे झुकते देखा है, पर तुम्हारी जुबान से किसी के लिए एक गलत शब्द नहीं सुना है। तुम डटी रही हो अपने संस्कारों पर जो तुम्हें अपने परिवार से मिले, अपने माता पिता से मिले। मैं वंदन करता हूँ तुम्हारे परिवार को। थैंक यू सो मच एंड सेम टू यू। क्षमा बनना शायद संभव नहीं, क्षमा पारस है। क्षमा से जुड़ने के बाद आपको लगता है कि आप कुछ और बेहतर इंसान बन पाए हैं। मेरी जिंदगी ने मुझे जो भी सिखाया, प्यार से, मार कर, ठोकरों से, उन सबसे महादेव की इतनी कृपा हुई कि मैं कुछ फर्क लेके आ पाया अपनी जिंदगी में। मैं सच को पहचानने लगा, मुझे लोगों का प्यार मिलने लगा, अनजान लोग मेरे दोस्त बनने लगे, बहुत प्यार करने लगे, पर मैं बहुत सेलेक्टेड हूँ। और जब एक साल पहले जब हम मिले तब तुम बस आई ही थी स्कूल पर, और दो तीन दिन में काफी अच्छी जान पहचान हो गई। मैं पहचान गया कि तुम बहुत अच्छी इंसान हो, दिल की एकदम साफ। लेकिन पिछले एक साल में जिस तरह मैंने तुम्हारी इस यात्रा को देखा है, तुम्हारे लिए बढ़ते लोगों का बेशुमार प्यार देखा है, तुमसे ढेरों बातें भी की हैं, और इतना जाना है कि तुम दिव्यता समेटे डिविनिटी के साथ एक पवित्र आत्मा हो। तुम्हारा साथ, तुम्हारी मित्रता, तुम्हारा प्यार मेरे जीवन की अनमोल पूंजी है। तुम मेरे परिवार का हिस्सा हो। पैसा, खूबसूरती, शौहरत सब अपनी जगह है, पर तुम में कभी लेश मात्र भी मैंने घमंड नहीं देखा। एकदम मन से सादा, सबके लिए प्यार, हमदर्दी, हमेशा सबके लिए मदद करने के लिए तैयार, यही है इंसानियत। और तुम एक बेहद उम्दा उच्च कोटि की इंसान हो, एक ऐसी डिवाइन सोल जिससे शिव ने मुझे मिलाया, और मैं इस रिश्ते को पूरी पवित्रता के साथ निभाने की कोशिश करूंगा। तुम्हारा दोस्त शिवांश। मुझे पता है महादेव तुम्हें हमेशा खुश रखेंगे, तुम्हें दीर्घ आयु देंगे, तुम्हें खुशियां देंगे, हर तमन्ना तुम्हारी पूरी होगी, ये मैं जानता हूँ। और तुम मेरी प्रार्थनाओं में हो, सब लोगों की प्रार्थनाओं में, जो भी लोग तुमसे जुड़े हैं, तुम्हारे दोस्त कितना प्यार करते हैं तुम्हें सब। क्षमा जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। अब ये जन्मोत्सव बन चुका है, लोगों का प्यार जोश देखकर मैंने तो अभी तक नहीं देखा पांच साल में किसी के लिए इतना प्यार उमड़ रहा हो लोगों के मन में। क्षमा तुम पारस हो, तुम दिव्य हो, तुम एंजल हो, सब कुछ नहीं। क्षमा का मतलब है रोशनी। जब कोई कहता है ना कि आप तो क्षमा के खास दोस्त हैं, तो मैं शिव का धन्यवाद करता हूँ कि मुझे तुमसे मिलाया। क्षमा तुम रोशनी हो, उजाला बिखेरती हो, टूटे अंधकार से भरे दिलों में ऐसे ही प्रकाश फैलाती रहो, अपनी खुशबू बिखेरती रहो। बस जैसी हो वैसी ही रहना, एकदम प्यारी सी नटखट सी लड़की,
तुम्हारी मुस्कुराहट हमारे सबके दिल का चैन है। हैप्पी बर्थडे, जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। महादेव महाकाल ब्लेस यू। जय महाकाल। थैंक यू सो मच दोस्त शिवांश। मुझे इस म्यूल पे जब पहली बार फीडबैक जब देखा था तुम्हें तो ज्वाइन किया, एक साथ 3-4 गाने ज्वाइन किए थे। यू आर बेस्ट सिंगर, वर्सेटाइल सिंगर, और उससे भी अच्छे इंसान, साफ साफ बोलने वाले। जो भी होगा मुंह में वो आएगा, वो बोल देते हो, लेकिन यारों के यार हो। जब दोस्ती निभाते हो तो इतनी गहराई से निभाते हो। भगवान, जीवन की सारी खुशियाँ तुम्हें मिले, माँ को मिले, भाई को मिले, हर तरह से तुम तरक्की करो। जो भी तुम्हारा दोस्त है वो सब बहुत लकी हैं कि तुम मिले उन्हें, क्योंकि यू आर रियल डायमंड, कोहिनूर, पारस, ये सब तो तुम खुद हो। मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, मैं तो इतनी समझदार भी नहीं हूँ। मैं तो इतनी बक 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 करती हूँ कि मुझे तो पता भी नहीं चलता सही क्या है गलत क्या है, बस सब भगवान पे छोड़ देती हूँ। लेकिन तुम मुझे हमेशा से समझाते हो, म्यूजिक भी बताते हो, हर बात बताते हो, हमेशा मेरा साथ दिया है हर हाल में। कितनी भी लड़ाई हुई पर कभी नहीं छोड़ा, हमेशा साथ दिया है मेरा, और हमेशा ही हमारा साथ बना रहेगा, और हमेशा ही हम बहुत अच्छे दोस्त रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। मन से हमेशा हमें दूसरे साथ जुड़े हैं, और भगवान तुम्हारे जैसा दोस्त सभी को मिले। और यही वजह है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तुमसे मिलवाती हूँ कि सब जाने, तुमसे जुड़े। और भगवान ने तुम्हें इतना अच्छा बनाया है, इतना अच्छा इंसान बनाया है, इतना अच्छी पर्सनैलिटी दी है। मैं चाहती हूँ कि अपने विचार, अपने सारे सॉन्ग सब VUC में करो, ताकि लोग और तुमसे जुड़े, तुम्हें जाने, तुम्हें देखें, तुम क्या हो ये सबको पता लगना चाहिए। इतना साफ बोलने वाला इंसान, जिनको भी मैंने तुमसे मिलवाया है ना, वो सब तुम्हारी तारीफ करते हैं, और मैं प्राउड फील करती हूँ। चाहे वो कोई भी दोस्त हो, मैं प्राउड फील करती हूँ कि यू आर माय बेस्ट फ्रेंड। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू, लव यू दोस्त।